नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राम चरण और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube चैनल देहाती रिपेयरिंग। दोस्तों, हमारे पास एक सेट आया है Redmi 6 Pro, जिसकी भैया बैटरी फूल चुकी है। इसमें आज हम बैटरी चेंज करेंगे। दोस्तों, हम मोबाइल को ओपन करते हैं, बने रहिए वीडियो में। दोस्तों, बैक पैनल मैंने निकाल लिया है। फिंगरप्रिंट का जो बेल्ट है मैंने वो भी निकाल लिया है। दोस्तों, देख सकते हैं आप इसकी कंडीशन, ये बैटरी की वजह से फट चुका है। अब हम दोस्तों बैटरी को निकालते हैं। तो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, और चैनल पर पहली बार आए हैं तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए। दोस्तों, मैंने मोबाइल में से बैटरी निकाल ली है। आप देख सकते हैं दोस्तों इस बैटरी की कंडीशन कैसी है। ये फूल चुकी है और मैं अब इसको साइड में रखूँगा और नया बैटरी इसमें डाल दूँगा। दोस्तों, ये है अपनी नई बैटरी। दोस्तों, ये है अपनी बैटरी, जिस पे 6 माह की वारंटी आई है। देख सकते हैं आप। ये बढ़िया बैटरी है। अब हम इसको मोबाइल में डालेंगे। दोस्तों, इस बेल्ट को अब मैं कनेक्ट कर दूंगा। दोस्तों, ये है अपना बैक पैनल जो फटा हुआ था। अब हम इसे चिपकाएंगे फेविक्विक से। तो दोस्तों, मैं जल्दी जल्दी चिपका देता हूँ इसे, ताकि वीडियो लंबा ना हो। देख सकते हैं दोस्तों आप, ये बढ़िया तरीके से फिट हो गया है, चिपक गया है। और हम अब इसको मोबाइल में लगाएंगे। दोस्तों, फिंगरप्रिंट वाले जो बेल्ट है उसको लगाएंगे। बड़ी आसानी से लग गया है फिंगरप्रिंट वाला बेल्ट। और
देखिए दोस्तों, ये बढ़िया तरीके से फिट भी हो गया। तो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा आपको, आप कमेंट में बता सकते हैं हमें। ये मोबाइल ऑन हो गया दोस्तों। मैं चार्जिंग पिन भी आपको लगा के दिखा दूं दोस्तों। देखते रहिए वीडियो को प्लीज़ लाइक कर लीजिए दोस्तों, अगर आपने नहीं किया हो तो, और प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए दोस्तों।